एक मैयो थी, उसका बेटा बुखार आ गया, खांसी हो गई उसको। उसने बहुत सारे वैद्य हकीमों के पास गई, लेकिन उसकी खांसी ठीक नहीं हुई। किसी ने बताया कि उधर चले जाओ मेंबर साहब के पास, उनके पास में मिलेंगी। मैयो वहां गई। मैयो ने कहा, भैया मुझे तुम्हारे यहाँ खांसी की दवा बताइए। बोले खांसी की दवा? अरे खांसी की दवा लेनी तो किसी वैद्य डॉक्टर के पास जा, हॉस्पिटल जा, मेरे पास कर। बोले ना, तुम्हारे पास बताइए। उनके यहाँ क्रेट की क्रेटें रखी। मैंने कही सुनो, या मैया को एक उठा के दे दे बोतल पूरी। बोले मैं बोतलों को क्या करूंगी, मैं तो थोड़ी सी चाहिए, दो ढक्कन बताइए। वो क्या बताया मुझे ना माने। बोले खांसी की दवा बताई। बोले दे दो पूरी बोतल दे दे। उसने कहा, उस मैया ने कहा, भैया इसे मेरे बेटे की खांसी तो चली जाएगी ना, मेरा बेटा ठीक तो हो जाएगा ना। बोले मैया सुनना चाहती है? बोले हाँ सुना भैया। उन्होंने कहा, जिस दिन से मैंने इसको पीना प्रारंभ किया, मेरी इज्जत गई, मेरा पैसा गया, मेरी संपत्ति बिक गई, मेरी घरवाली मेरा साथ छोड़ गई, मेरे बच्चे मेरा साथ छोड़ गए, पड़ोसी मुझसे सुखी नहीं, पड़ोसी भी किनारा कर गए, तो तेरे बेटा की खांसी खा चलाए। तो मेरा एक ही सबसे कहना है, जो पीने वाले हो जरा विचार करना, क्या तुम्हारी पत्नी तुमसे खुश है? तुम्हारे बच्चे तुमसे खुश हैं? तुम्हारी माँ तुमसे खुश है? तुम्हारा पिता तुमसे खुश है? तुम्हारा भाई तुमसे खुश है? या तुम्हारा पड़ोसी तुमसे खुश है? जब ये बीमारी ही है तो एक बीमारी के पीछे सभी तो छूट रहे, केवल एक। इसलिए सबको अपनाओ और एक को त्याग दो, आनंद मिलेगा।